हाय ସାଙ୍ଗମାନେ, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ। ଓଡ଼ିଆ ଆଉ ୱେବ୍ ଡେଭଲପର ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ପୁଣି ଥରେ ବହୁତ ବହୁତ ସ୍ୱାଗତ। ଫୁଲ୍ ଷ୍ଟାକ୍ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ରିଆକ୍ଟ ଜେଏସ୍ ପାର୍ଟ 7 କ୍ଲାସ୍ରେ ଆଜି ଆମେ ରିଆକ୍ଟ ଜେଏସ୍ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ କ୍ରିଏଟ୍ କରିବା, ଆଉ ରିଆକ୍ଟ ଜେଏସ୍ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ କେମିତି କ୍ରିଏଟ୍ ହୁଏ ତାହା ବି ଆଜି ଆମେ ଶିଖିବା। ହଁ ସାଙ୍ଗମାନେ, ଭାଇ ଭଉଣୀମାନେ, ବହୁତ ଦିନ ହେଲାଣି ଯେଉଁଥିପାଇଁ ଆପଣମାନେ ୱେଟ୍ କରିକି ଥିଲେ, ଆଜି ସେ ଦିନ ଆସିଯାଇଛି। ତ ଆଜି ଆମେ ଫାଇନାଲି ଓଡ଼ିଆ ୱେବ୍ ଡେଭଲପର ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲରେ ରିଆକ୍ଟ ଜେଏସ୍ରେ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ କ୍ରିଏଟ୍ ଶିଖିବା, ଯାହାକି ଓଡ଼ିଆ ୱେବ୍ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ, ମାନେ ଓଡ଼ିଆରେ କେହି ରିଆକ୍ଟ ଜେଏସ୍ର ୱେବ୍ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ କରିନାହାନ୍ତି। ତ ଆପଣମାନେ ଓଡ଼ିଆ ୱେବ୍ ଡେଭଲପର ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲରେ ପ୍ରଥମ ଥର ପାଇବେ। ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ପାଇଁ ଓଡ଼ିଆ ୱେବ୍ ଡେଭଲପର ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲରେ ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ରିଆକ୍ଟ ଜେଏସ୍ରେ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ କେମିତି କ୍ରିଏଟ୍ କରାଯାଏ ଶିଖେଇବି, ତାହା ପୁଣି ଦୁଇଟା ୱେରେ ଶିଖେଇବି ଆପଣମାନଙ୍କୁ। ଠିକ୍ ଅଛି, ଆମେ ରିଆକ୍ଟ ଜେଏସ୍କୁ ୟୁଜ୍ କରିବା NPM-ରେ, ଯାହାକି ଏବେ ଲାଟେଷ୍ଟ ଭର୍ସନ୍ରେ ୟୁଜ୍ କରିବା। NPX-ରେ ବି ଆମେ ୟୁଜ୍ କରିକି ଦେଖିବା, ଆଉ ତା ଭିତରେ ଆମେ କମ୍ପେୟାର୍ କରିବା ବି। ତ ଏସବୁ ମୁଁ ଆଗକୁ ପଢ଼େଇବି। ତ ଆଜି ଆମେ ଖାଲି ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ କରିକି କ୍ରିଏଟ୍ କେମିତି କରିବା ସେଇଟା ଆମେ ଦେଖିବା। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଆପଣମାନେ କାଇଣ୍ଡଲି ଓଡ଼ିଆ ୱେବ୍ ଡେଭଲପର ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସେତିକି ଭଲ ପାଇବା ଦିଅନ୍ତୁ। କାଇଣ୍ଡଲି ଭିଡ଼ିଓକୁ ସେୟାର କରନ୍ତୁ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍ ରିଲେଟିଭମାନଙ୍କ ସାଙ୍ଗରେ, ଯେଉଁ ଯେଉଁମାନେ ୱେବ୍ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ଫ୍ରିରେ ଶିଖିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି। ଏଥିରେ ଆପଣମାନେ ବହୁତ ସାରା ଭିଡ଼ିଓ ପାଇବେ, ତ ସେତିକି ସପୋର୍ଟ କରନ୍ତୁ। ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଆହୁରି ବହୁତ ସାରା ଭିଡ଼ିଓ ଆଗକୁ ନେଇକି ଆସିବି, ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ଭିଡ଼ିଓ ନେଇକି ଆସିବି। ଏଇ ଟାଇପ୍ର ଭିଡ଼ିଓ ସିରିଜ୍ ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଇଁ ମୁଁ ନେଇକି ଆସୁଛି ଆଉ ଆସୁଥିବି ମଧ୍ୟ। ତ ଚାଲନ୍ତୁ ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା। ଭିଡ଼ିଓ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ମୁଁ ଏବେ ମୋର ଲ୍ୟାପଟପ୍ ସ୍କ୍ରିନ୍କୁ ଯିବି, ଆଉ ରିଆକ୍ଟ ଜେଏସ୍ର ଯେଉଁଟା ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟେସନ୍ ୱେବସାଇଟ୍ ଯେଉଁଟା ଅଛି, ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ୱେବସାଇଟ୍, ରିଆକ୍ଟ ଜେଏସ୍ର ନିଜର ୱେବସାଇଟ୍ ଯେଉଁଟା ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟେସନ୍ ସାଇଟ୍, ସେଇଠିକି ଆମେ ଯିବା ଆଉ ଦେଖିବା। ତ ମୁଁ ଏବେ ମୋର ଲ୍ୟାପଟପ୍ ସ୍କ୍ରିନ୍କୁ ଆସିଯାଇଛି। ଏବେ ଗୁଗୁଲ୍ କ୍ରୋମ୍ରେ ଆମେ ରିଆକ୍ଟ ଜେଏସ୍ର ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ସାଇଟ୍କୁ ଯିବା, react.dev। ତ ମୁଁ ଏଠି ବ୍ଲାକ୍ ସ୍କ୍ରିନ୍ କରିଦେଉଛି। ତ ଏଇଠି ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଏଇଠି ଅଛି ଲର୍ନ ରିଆକ୍ଟ API ରେଫରେନ୍ସ। ତ ଲର୍ନ ରିଆକ୍ଟକୁ ଯିବା। ତ ଏଇଠି ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଗୋଟେ ଟ୍ୟୁଟୋରିଆଲ ସେମାନେ କ୍ରିଏଟ୍ କରିଛନ୍ତି, ଟିକ୍ ଟାକ୍ ଟୋ ଥିଙ୍କ୍ ଇନ୍ ରିଆକ୍ଟ ଇନଷ୍ଟଲେସନ୍। ତ ଏଠି ଆପଣ ଯଦି ଆସୁଛନ୍ତି ତାହେଲେ ତାଙ୍କର ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ଦେଖିପାରିବେ। ନେକ୍ସଟ ଥିଙ୍କ୍ ଇନ୍ ରିଆକ୍ଟରେ ବି ବହୁତ କିଛି ଜିନିଷ ସେମାନେ ଦେଇଛନ୍ତି। ଦେନ୍ ଇନଷ୍ଟଲେସନ୍କୁ ଆସିଯାଉଛି ମୁଁ। ଇନଷ୍ଟଲେସନ୍ରେ ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଷ୍ଟାର୍ଟ ଏ ନ୍ୟୁ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ। ତ ଏଇଟା ହେଉଛି ଆପଣଙ୍କର ଷ୍ଟାର୍ଟ ଏ ନ୍ୟୁ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ, ଯେଉଁଥିରେ କି ଆମେ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ କ୍ରିଏଟ୍ କରିପାରିବା। ତ ଚାଲନ୍ତୁ ଆମେ ତଳକୁ ଯିବା। ତ ଏଇଠି ଆପଣମାନେ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ଦେଖନ୍ତୁ ନେକ୍ସଟ ଜେଏସ୍, ଯାହାକି ଏବେକାର ଟାଇମ୍ ପାଇଁ ବହୁତ ପପୁଲାର ଫ୍ରେମୱାର୍କ, ଯାହାକି ରିଆକ୍ଟ ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ କରୁଛି। ନେକ୍ସଟ ଜେଏସ୍ ଫ୍ରେମୱାର୍କ SEO ଫ୍ରେଣ୍ଡଲି, ସେଥିପାଇଁ ନେକ୍ସଟ ଜେଏସ୍ ସମସ୍ତେ ବି ୟୁଜ୍ କରିବା ଷ୍ଟାର୍ଟ କଲେଣି। ତ ତା'ର କମାଣ୍ଡ ହେଉଛି NPX କ୍ରିଏଟ୍ ନେକ୍ସଟ ଆପ୍ @ ଲାଟେଷ୍ଟ, ଯାହାକି ନେକ୍ସଟ ଜେଏସ୍ର କମାଣ୍ଡ। ନେକ୍ସଟ ଜେଏସ୍ ଗୋଟେ ରିଆକ୍ଟ ଜେଏସ୍ର ଫ୍ରେମୱାର୍କ, ତ ଆମେ ଏଇଟା ୟୁଜ୍ କରିବାନି। ଆମେ ଟ୍ରାଡ଼ିସନାଲ ୱେ, ମାନେ ଟ୍ରାଡ଼ିସନାଲ ୱେକୁ ଆମେ ଚୁଜ୍ କରିକି କେମିତି ରିଆକ୍ଟ ଜେଏସ୍ର ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ବନେଇ ପାରିବା ଦେଖିବା। ତ ଇଏ ହେଉଛି ରିମିକ୍ସ। ରିମିକ୍ସ ମୁଁ କେବେ ୟୁଜ୍ କରିନି, ଗେଟ୍ସ ବାଏ ଏଇଟା ବି କେବେ ମୁଁ ୟୁଜ୍ କରିନି। ତ ଓନ୍ଲି ମୁଁ ଯାହା ଜାଣିଛି ନେକ୍ସଟ ଜେଏସ୍ ବିଷୟରେ କେତିକି ଜାଣିଛି, ତ ଆମେ ଟ୍ରାଡ଼ିସନାଲ ୱେକୁ ଯେତେବେଳେ ଚୁଜ୍ କରିବା ପାଇଁ ଯାଉଛେ, ଏଇଠି ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ରିଆକ୍ଟ ଜେଏସ୍ react.dev, ଏଥିରେ ଆପଣ ଟୋଟାଲି ଦେଖିବା ପାଇଁ ପାଉନଥିବେ, ଯାହାକି ଆମେ ଟ୍ରାଡ଼ିସନାଲ ମାନେ ୱେରେ ଯେମିତି ରିଆକ୍ଟ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ କ୍ରିଏଟ୍ କରାଯାଏ ସେ ପ୍ରୋସେସ୍ ନାହିଁ, କାହିଁକି ନା ସେଇଟା ଟିକେ ବଲ୍କି ଆଉ ଟିକେ ଲେନ୍ଦି, ଟାଇମ୍ ଟିକେ କନଜ୍ୟୁମ୍ କରେ, ସେଥିପାଇଁ ସେମାନେ କେହି ରେକମେଣ୍ଡ କରୁନାହାନ୍ତି। ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖେଇବି। ତ ଏଇଠି ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରିବେ କୁଆଡ଼େ ଗଲା, ହଁ ଏଇଠି ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ
कैन आई यूज रिएक्ट विदाउट ए फ्रेमवर्क। तो सेमाने गोटे नोट देइछंती, देखंतु यू कैन डेफिनेटली यूज रिएक्ट विदाउट ए फ्रेमवर्क लिखिछंती। सेमाने बेसिकली यूज करिबा पई कहिछंती, देखंतु व्हीट और पार्सल, तो ए दुटा को सेमाने यूज करिया पई कहउछंती। सेमाने लिखिछंती सेट अप योर कस्टम बिल्ड प्रोसेस विथ ए बंडलर। तो व्हीट पार्सल एक कहंती बंडलर, तो बहुत सारा जावास्क्रिप्ट फाइल से बंडल होकर थाए से कहते बंडलर। तो आम ट्रेडिशनल प्रोसेस रे सीखा, तो से मुझे कम कर सर्च करी। तो आम बेसिकली जहाँ किसी इश्यू हो कि किसी गोटे आम जो रिक्वायरमेंट थाए सर्च करने आम गोटे साइट फॉलो करूँ जार ना हो देखे दूसरी आपण को हाउ टू देखो स्टैक ओवरफ्लो, हाउ टू क्रिएट रिएक्ट ऐप स्टैक ओवरफ्लो। तो आपण मैंने स्टैक ओवरफ्लो अल्टीमेट यूज करें, तो स्टैक ओवरफ्लो रे आपण मैं बहुत किसी जिनस मिल जाव। देखु न्यूएस्ट क्रिएट रिएक्ट ऐप क्वेश्चन, तो ये आप देखिपर बहुत सारा क्वेश्चन थाए जो मैंने कि बहुत सारा डेवलपर मैंने कंट्रीब्यूट कर। तो ये आम देखिपर देखते एनपीएक्स क्रिएट रिएक्ट आप जदि ये था आम यूज करते, किंतु मुझे देखी कि देखो स्टैक ओवरफ्लो गोटे वेबसाइट जो थी कि आपण मैंने सब क्वेश्चन आंसर पाइपर। ठीक अच्छे देखो नेक्स्ट एनपीएक्स क्रिएट रिएक्ट आप आप्र नाटा तो सागर रोमती हाइफेन देखी ही रखिए। तो एबे मु कौन करा गोटे क्रिएट रिएक्ट ऐप को यूज करिए जहाँ कि ट्रेडिशनल वे रे आम क्रिएट करवा। तो ये आप देखिए दूसरी ये गोटे फोल्डर क्रिएट करुच्छी यूट्यूब बोली वाईओ यू टी यू बी, तो यूट्यूब बोली गोटे फोल्डर क्रिएट कली भितर कल रिएक्ट। एबे जहाँ भी किसी आम प्रोजेक्ट बनवा सब यही यूट्यूब भितर ही प्रोजेक्ट बनवा क्लास भी ये करवा। तो रिएक्ट तो यहाँ गोटे फास्ट टाइम पे मुझे इनिशिएटिव नहीं रिएक्ट जेएस कंप्लीट ओडिया रे आम ओडिया वेब डेवलपर यूट्यूब चैनल रे आपण मानक शेयर कर देखा। तो फास्ट टाइम पे आम क्रिएट करवा, तो कमी क्रिएट कर देखिए। तो रिएक्ट भितर मुझे तो ये देखिपार तीन टा डॉट जो अच्छी टर्मिनाल को आम आस टर्मिनाल, न्यू टर्मिनाल आम गोटे रिएक्ट एप्लीकेशन बनवा एनपीएक्स। तो सांग मैंने भाई भी मैंने एनपीएक्स कौन मु लास्ट क्लास रे बुझे आजेबार रिजन या थिला कि जितेबाला मु भाभी कि लास्ट वीडियो रे ही मु गोटे प्रोजेक्ट क्रिएट कर देवी तापर मोबाइल ना जितेबाला जन फ्रेशर आसिक ये देख कि एनपीएक्स क्रिएट रिएक्ट ऐप से एक्चुअली कन्फ्यूज हे कि कौन आटा भी गोटे इंटरव्यू परस्पेक्टिव्स जमीती जन इंटरव्यूअर पचार एनपीएक्स क्रिएट रिएक्ट ऐप आम कहीं यूज करूँ। तो ये टाइप रे क्वेश्चन सॉल्यूशन देवाई मुझे लास्ट क्लास रे एनपीएम रो डेडिकेटेड वीडियो बनई एनपीएम रो एनपीएक्स रो भी मुझे डेडिकेटेड वीडियो बनई। तो डिस्क्रिप्शन लिंक रे आपण मैंने से वीडियो रो लिंक पाई कंप्लीट रिएक्ट जेएस रो कंप्लीट वीडियो लिंक अच्छी आपण मैंने चाहिए भी से वीडियो रो देखिकी शिखिपर जो जो मैंने जाइना कैंडली देखी दिखाँ एनपीएक्स कौन मुझे डिटेल बुझे आपण मैं जो चाहते तेन ऊपर आई बटन रे भी मुझे लिंक सेयार करदेवि, तो से आपण मैंने देखिकी एनपीएक्स कौन जापर। ठीक अच्छे जस्ट लास्ट वीडियो तो एनपीएक्स क्रिएट React app, then my simple React app. इटा मोटे सिंपल गोटे क्रिएट रिएक्ट ऐप यूज करुची माई सिंपल क्रिएट रिएक्ट ऐप एनपीएक्स क्रिएट रिएक्ट ऐप माई सिंपल रिएक्ट ऐप।
तो एटा होची कमेंट मु लिखी छी माय सिंपल रिएक्ट ऐप आपन जहां भी चाहे भी लिख परिवे तो जोटा कि मीनिंगफुल थिबो जेमती कि गोटे कार वॉशिंग पई के जदी प्रोजेक्ट दोची देन से कंपनी जहां ना थिबो आपन सेही ना रे क्रिएट करि परिवे ठीक अछि। जदी शॉपिंग मॉल ई कॉमर्स वेबसाइट तो सेही जो भी आपन को प्रोजेक्ट मिलिबो सेही प्रोजेक्ट ना रे ही आपन एनपीएक्स क्रिएट रिएक्ट ऐप यूज करके से प्रोजेक्ट रो ना लिखिबे ठीक अछि। तमर जेतेबेले एंटर प्रेस करिबे मोर प्रोसेस स्टार्ट हबो तो वेट करंतु किछ समय देखंतु क्रिएट हैला देखंतु फोल्डर क्रिएट हो जाय छी तो टिके टाइम नबो समस्त कोन करंती ये जो प्रोसेस टा को मैंने फास्ट करिया पे वीडियो को पॉज कर दियंती किंतु आपण देखंतु जानंतु मो एथरे किछि भी स्किप करूनी कंप्लीट वीडियो आपण मन को करके देखेबी देखंतु एटी देखंतु केते टाइम लागु छी गोटे प्रोजेक्ट क्रिएट हवा पे मेन रीजन हो छी सेटा बहुत टाइम लागु छी आउ रिएक्ट एप्लीकेशन रो प्रोजेक्ट भी टिकेट बल्की सेति पई तार एडवांस वर्जन रे बहुत फास्ट आपण माने गोटे प्रोजेक्ट क्रिएट करि परिवे रिएक्ट प्रोजेक्ट सेटा भी केमती क्रिएट करियो म आपण मन को देखेबी सिखे देबी भी तो मु टिके एबे गूगल क्रोम को ओपन कर दउची तो एटी आपण मन देखंतु प्रोसेस केत्ते टाइम लागुची तो मु स्किप करूनी समस्त पॉज कर दियंती वीडियो को तो मु किछ भी स्किप करने देखंतु केत्ते टाइमिंग लागुची टिके हम वेट करिबा कौन कौन प्रोसेस हो ची देखिबा जानिबा सिखिबा तो जो जो माने रिएक्ट एप्लीकेशन क्रिएट करिबार प्रोसेस जानी चंती काइंडली मते कमेंट सेक्शन रे कमेंट करंतु कहीं ना हम माने को सारे इंटरेक्शन हबा दरकार नियति तो सेति भाई मु चाहू छी जो जो माने रिएक्ट एप्लीकेशन रे काम कर चंती काइंडली मैसेज करंतु तो ये आमर फोल्डर क्रिएट हबो ओनली पैकेट जेसन ही क्रिएट है जी तो ये पैकेट जेसन आपण देखि परथबे नेम अछि जहाँ हमें क्रिएट करले माय सिंपल रिएक्ट ऐप तार वर्जन होची 0.1.0 एटा गोटे प्राइवेट टू रखी छथि तारी बहुत सारा फोल्डर एठी क्रिएट हबो धीरे धीरे करी क्रिएट होची तो ये आप देखिपारे नोड मॉड्यूल ये इंस्टॉल है तो ये फास्ट है कि टिके फास्ट हो तो ये क्रिएट हो प्रोजेक्ट तो ये प्रोजेक्ट ना टिके बड़ हो चलो तो ये आप देखिपे जो आम प्रोजेक्टा क्रिएट हो गला सांगे सांगे ये आप देखिपारे जेसन फाइल रे भी अपडेट हो जाए आमर जहाँ जहाँ रिक्वायरमेंट ये आपखिपे डिपेंडेंसी रही रिएक्ट 18.2 रिएक्ट डोम रिएक्ट सांगे दीटा आसे जोटा कि तार यूटिलिटी रिएक्ट रिएक्ट डोम रिएक्ट स्क्रिप्ट ए स्क्रिप्ट रे हमें रिएक्ट को स्टार्ट करिबे ठीक अछि। तो एटा हमर ऑलमोस्ट प्रोजेक्ट क्रिएट हो गला तो एटा आपण देखि परथबे हैप्पी हैकिंग लिखिला एनपीएम स्टार्ट तो जेते बेला आपण माने प्रोजेक्ट स्टार्ट करिबे एनपीएम स्टार्ट एनपीएम रन स्टार्ट तो आम ए कौन करवा
एबे हमें आसीबा माय सिंपल रिएक्ट ऐप को तो मु करबी एटी सिटी माय तबे मु एबे मोर रिएक्ट एप्लीकेशन को आसी जाई छी सीएल हियर क्लियर। तो एटी आपण माने देखि पर जो जेसन फाइल अछि आपण माने देखि दउ छी। तो एथिरे आपण माने ए फाइल टा को देखि परिबे ए फोल्डर देखंतु ओटे क्रिएट हेछि पब्लिक फोल्डर जेथरे फेविकन अछि इंडेक्स फाइल अछि लोगो भी अछि एटा मैनिफेस्ट जस्ट डॉट जेसन फाइल एटा मिनिफाइड हेकि अछि जहा जहा हमर दरकार। तो एसआरसी रे देखि परतो आप सीएसएस आप जेएस ए सब विषय रे आगु हम डिस्कशन करिवा। एथरे जोटा पैकेट हाइफन लॉग जेसन जोटा अछि हमर जहा भी इंस्टॉल हैला ए फाइल रे ए जेसन फाइल रे सब लॉग हे जाय छी। ठीक अछि एबे हमें रन करके देखिबा तुम कौन टर्मिनल को आसी जाऊ npm start। तो npm start कौन पे मु कलि तो एठे अपन मान देखि परथिबे स्क्रिप्ट रे स्टार्ट अछि तो ठीक टाइम लागु छी देखंतु मु किछि भी स्किप करूनी कंप्लीट अपन देखंतु। तो ये अपन कर रिएक्ट एप्लीकेशन क्रिएट हो गला जहाँ कि हमें ट्रेडिशनल वे रे हमें कौन कले रिएक्ट एप्लीकेशन को इंस्टॉल कले। एबे हमें लेटेस्ट जहाँ भी मार्केट रे चली छी से प्रोसेस रे हमें कौन करिवा ना गोटे रिएक्ट एप्लीकेशन को क्रिएट करिवा। ठीक अछि तो ताकु क्रिएट करिवा पई हमें हमरो लैपटॉप स्क्रीन को जीवा आउ ब्राउजर को जीवा। तो एठे हमें देखिबा भीट डॉट भीट जेस डॉट डिफ तो जहाँ हमें एट देखी थीले ए जो वी आई टी ई तो एटा भीट भीट जेस डॉट डिफ एटी मुझे स्टार्ट करी एटी आपण देखी परिवे एटी कमांड अच्छे npm क्रिएट वी आई टी ई एट द रेट लाटेस्ट एटी आपण मैंने कॉपी करिवे देन एटी टर्मिनल पेस्ट कर देबे कंट्रोल भी देखंतु npm क्रिएट वीट एट द रेट लेटेस्ट एंटर तो प्रेस करिवे आपण को गोटे सजेसन दब वीट प्रोजेक्ट तो मुझे सेमती लिखी माय वीट रिएक्ट ऐप लिखते गोटे सिंपल आपण चाहिले भी जहाँ भी आपण हिसाब से देपर मु जानवापी देली देखो ये से कह फ्रेमवर्क आपण मैंने यूज करेंगे आम नॉर्मली रिएक्ट यूज करवा देन एंटर आपण अपर डाउन आरो की प्रेस करके आप सिलेक्ट करें देखते सिलेक्ट ए वेरिएंट आम जावा स्क्रिप्ट यूज कर किसी यूज करवानी देन आमर फाइल क्रिएट हो गल। तो ये दुटा भितर भाई भौनी माने डिफरेंस आप देखिपे ये जो नोड मॉड्यूलटा एठी नाही हैला कि एठी नोड मॉड्यूलटा नाही तो जेते बेला आप माने माय वीट रिएक्ट ऐप को जीवे सीडी माय वीट रिएक्ट ऐप सीडी रा फुल फॉर्म होची चेंज डायरेक्टरी जो डायरेक्टरी को जीवा को चाहूतिबे से डायरेक्टरी रा नेम
तो आम ए माई सिंपल सॉरी सीडी स्पेस डॉट डॉट बैक करने तो मुझे आसवि माई भिट रिएक्ट ऐप को सिटी हाँ तो एबे मु माई प्रिट रिएक्ट ऐप भितर अछि यदि आपण मन चाहिबे देखिया पे कोन कोन फाइल अछि देन रिलीज करके देख परिबे तो एटी पब्लिक एसआरसी ए सब अछि किंतु नोड मॉड्यूल टा नाही ठीक अछि तो नोड मॉड्यूल हमको इंस्टॉल करिया पे पड़े जदि आम चलेबा ताले केमिति चलेबा तो ये आप देखिपारे पैकेट जेसन रे कमांड अच्छी डेव एटी जमी पैकेट जेसन रे कौन थिला स्टार्ट थिला एटी सेमती पैकेट जेसन रे डीव अच्छे तो आम डीव को यूज करके स्टार्ट करने पड़ो ये देखिपर एनपीएम रन डीव है तो जदि मु एनपीएम रन डीव करी तो प्रोजेक्ट चलो चल देखा देखु भिट इज नॉट रिकॉग्नाइज्ड एज एन इंटरनल और एक्सटर्नल कमांड तो भिट रिकॉग्नाइज करूनी बोली से कहूँ तो आम कौन करने पड़ो एनपीएम इनस्टॉल करने पड़ो से लिखी देखो एनपीएम इनस्टॉल तो तार कमांड हूँ एनपीएम आई तो सांग माने भाई भोली माने एनपीएम जदि जानी ना कौन तो मु नोड जेएस वीडियो रे एनपीएम रो डेडिकेटेड वीडियो बनेची जो मैंने देखी ना तले डिस्क्रिप्शन लिंक रे नोड जेएस रो वीडियो पाइजिबे नोड जेएस वीडियो रो सीरीज पाइजिबे सेउटो आपण मैंने देखिकी एनपीएम विषय जानी पारिबे ठीक अछि तो एबे हम कोन करिया पे पड़ो ना एनपीएम आई इनस्टॉल करिया पे पड़ो तो देखंतु एटी माने भिट ऑफिशियल साइट रे से रिकमेंड कर ठीक अच्छे तो आमको एनी हाउ इनस्टॉल करिया पे पड़ो तो एनपीएम आई इनस्टॉल कर दे तो बहुत जल्दी इनस्टॉल हो जाइए तो जेहेतु ये ट्रेडिशनल प्रोसेस जहाँ कि एनपीएक्स क्रिएट रिएक्ट ऐप तो सेटा बहुत टाइम टेकिंग थिला जहाँ कि फिट रिएक्ट ऐप जदि आपण यूज करुछन्ति ताले विदिन कम टाइम रे आपण माने गोटे प्रोजेक्ट को क्रिएट करि परिबे तो एठे आमे गोटे प्रोजेक्ट दीटा वे रे आमे सिखिले केमिति ट्रेडिशनल वे रे केमिति क्रिएट हुए आउ एडवांस बीट रे केमिति गोटे रिएक्ट एप्लीकेशन क्रिएट हुए दीटा प्रोसेस रे आमे सिखिले तो आम एतवे प्रोजेक्ट को स्टार्ट करवा से आम कौन करना आम प्रोजेक्ट को स्टार्ट कर ठीक अच्छे तो ताकि देखो डेव ये आप देखिपर थे ऑफिशियल साइट रे एनपीएम रन डिव तो यार स्क्रिप्ट हूँ डिव तो ये आपने पैकेट जो सेसन रे माई फिट रिएक्ट ऐप देखा पाइबे वर्सन 0.0.0 टाइप मॉड्यूल तो ये आमको डिपेंडेंसी मिलू से मिलूला डेव डिपेंडेंसी ये देखिपर थे रिएक्ट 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 डोम ये बेस किसी यूज करा जाएनि जी दरकार आमको से मिली तो ये आम देखिपर थे डेव डिपेंडेंसी बहुत किसी अवेलेबल अच्छी जोटा कि आमको जोबले कम करवा आमको हेल्प कर ठीक अच्छे तो ये आम रन करवा एनपीएम रन डेव तो मुझे तो एंटर करी तो आम फाइनली प्रोजेक्ट स्टार्ट हो जाए तो आम दी प्रकार वे रे प्रोजेक्ट केमती क्रिएट करें शिखिले तो ये गोटे प्रोजेक्ट ये गोटे प्रकार आम शिखिले जोटा कि ट्रेडिशनल हुए यहाँ हूँ भिट सांगे
ରିଆକ୍ଟର କମ୍ବିନେସନ୍। ସୋ ହୋପ୍ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓଟି ବହୁତ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ଲାଗିଥିବ। ତ ମୁଁ ବହୁତ ମାନେ ଏକ୍ସାଇଟେଡ୍ ଥିଲି ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓକୁ କ୍ରିଏଟ୍ କରିବା ପାଇଁ। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଆପଣମାନେ ଭିଡ଼ିଓରୁ ବହୁତ କିଛି ଜିନିଷ ଶିଖିପାରିଥିବେ। ଯଦି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗିଛି ଆଉ ବହୁତ କିଛି ଜିନିଷ ଶିଖିଛନ୍ତି, ଦେନ୍ ଭିଡ଼ିଓରେ ଗୋଟେ ଲାଇକ୍ ଦେବେ। କାଇଣ୍ଡଲି ସେୟାର୍ କରିବେ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍ ରିଲେଟିଭ୍ମାନଙ୍କୁ, ସପୋର୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ ଚ୍ୟାନେଲ୍କୁ, ଯାହାକି ମୋତେ ଗୋଟେ ମୋଟିଭେସନ୍ ମିଳିବ ଆଉ ମୁଁ ଏଇ ଟାଇପ୍ର ଭିଡ଼ିଓ ଆଉ ବହୁତ ସାରା ଭିଡ଼ିଓ ନେଇକି ଆସିପାରିବି। ତ ସେଥିପାଇଁ ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଗୋଟେ ଟ୍ୟାକ୍ସ ଦେଉଛି, ତ କାଇଣ୍ଡଲି ସେ ଟ୍ୟାକ୍ସରେ ମୋତେ ସପୋର୍ଟ କରିବି। ତ ଏଇ ଭିଡ଼ିଓ ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଭଲ ଲାଗେ ଦେନ୍ ଆଟଲିଷ୍ଟ 2 ସବସ୍କ୍ରାଇବର ମୋ ଚ୍ୟାନେଲ୍କୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରନ୍ତୁ। 4ଟା କମେଣ୍ଟ ଆସୁ ଏ ଭିଡ଼ିଓରେ କି ମୁଁ ଚାହୁଁଛି କି ଆଉ କେତେ ମୁଁ ଇମ୍ପ୍ରୁଭ୍ କରିପାରିବି ଭିଡ଼ିଓକୁ। ଆଟଲିଷ୍ଟ 6ଟା ଲାଇକ୍ ଆସୁ ମିନିମମ୍ଟା, ଆଟଲିଷ୍ଟ 8 ଜଣଙ୍କୁ ସେୟାର୍ କରନ୍ତୁ ଯିଏ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖୁଛନ୍ତି। ଏତିକି ମୋର ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଖରେ ଗୋଟେ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ, ଯଦି ଆପଣ ମୋତେ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରିବେ ମୋତେ ବି ଗୋଟେ ମୋଟିଭେସନ୍ ମିଳିବ, ମୁଁ ଏଇ ଟାଇପ୍ର ଭିଡ଼ିଓ ବହୁତ ସାରା ଭିଡ଼ିଓ ନେଇକି ଆସିପାରିବି। ସୋ ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓଟି ମୁଁ ଏଇଠି ଏଣ୍ଡ କରୁଛି, ଆମେ ନେକ୍ସଟ କ୍ଲାସ୍ରେ ଦେଖା ହେବା। ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ସୋ ମଚ୍, ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ଫର୍ ୱାଚିଂ, ହାଭ୍ ଏ ନାଇସ୍ ଡେ, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।